यहाँ पे आप ध्यान दें कि जो मार्क हम कर रहे हैं वो 13.5 सेंटीमीटर पे, 27 सेंटीमीटर पे और 27.5 सेंटीमीटर पे। तो यहाँ पे 13.5 सेंटीमीटर मैंने इसलिए लिया है जिससे कि जब हम इस कार्ड को फोल्ड करें तो एक स्क्वायर शेप आ जाए और साथ में ही एक्स्ट्रा थोड़ा सा पेपर 2 सेंटीमीटर के लगभग बच भी जाए। ओके, तो अगर आप चाहें तो आप मेजर्स को चेंज कर सकते हैं। सिर्फ आपको ध्यान देना है कि फोल्ड करने के बाद जो शेप है वो स्क्वायर शेप का होना चाहिए। यहाँ पे देखें कि मैंने स्केल की मदद से पेपर पे प्रेशर डाल के फोल्डिंग देने की कोशिश की है। आप मेरे अलग अलग वीडियोस में अलग अलग तरीकों से इस तरह के प्रेशर के लिए मैं अलग अलग टूल्स यूज़ कर रही हूँ। जैसे कि यहाँ पे मैंने स्केल यूज़ की है और दूसरे वीडियोस में मैंने दूसरी चीज़ों का यूज़ किया है। वैसे तो इसके लिए टूल्स अवेलेबल हैं, बट क्योंकि वो थोड़े मुश्किल से मिलते हैं तो हर किसी के पास अवेलेबल नहीं हो पाते हैं। तो आप इन तरीकों को यूज़ करके बहुत अच्छे से फोल्डिंग दे सकते हैं और अपने कार्ड में परफेक्शन ला सकते हैं। अब आप जो प्रिंटेड शीट लेंगे वो रेक्टेंगल शेप की है। सबसे पहले आप उसको हाफ में फोल्ड करेंगे, देन राइट वाले कॉर्नर को लेफ्ट की तरफ मोड़ते हुए डायगोनली प्रेशर देंगे, जैसे कि मैंने यहाँ पे इस डायग्राम में समझाया है। और जब आप इसको खोलेंगे तो आपको यहाँ पे कुछ इस तरह की 3 लाइंस दिखेंगी। इन तीनों ही लाइंस को आपको अच्छे से दोनों तरफ को मोड़ना है जिससे वो फ्लेक्सिबल हो जाए। अब सबसे इम्पॉर्टेंट पार्ट आपका यही है कि आप इसको बहुत अच्छे से ऑब्जर्व करें और वीडियो को पॉज करके एक एक स्टेप आगे बढ़ें। यहाँ पे देखिए, सिंपली ये जो बीच वाली लाइन है इसको इस तरीके से आप जब अंदर की तरफ लाएंगे तो आपको ऐसा शेप दिखना चाहिए। ये देखिए। ओके, अगर पेपर का ऐसा शेप नहीं आ रहा है मीन्स आपने कहीं कुछ गड़बड़ करी है। सो आप बहुत ध्यान से एक एक स्टेप को करें। देन यहाँ पे आप अगर ध्यान दें तो जो पॉइंट आउट हो रहा है पेपर वो राइट की तरफ हो रहा है। जब हम दूसरे प्रिंटेड पेपर के साथ काम करेंगे तो उसका जो पॉइंट आउट होगा वो लेफ्ट की तरफ होगा। यहाँ पे ये जो फोल्डिंग करी है पेपर की, ये भी आप दोनों तरफ को कर दें जिससे पेपर अच्छे से फ्लेक्सिबल हो जाए। अब मैं दूसरी तरफ को फोल्डिंग कर रही हूँ, वही सेम। अब यही पूरा प्रोसेस आपको दूसरे वाले प्रिंटेड पेपर के साथ करना है। बस आपको ध्यान ये रखना है कि वहाँ पे लेफ्ट साइड से हम शुरू करेंगे। सो ध्यान से देखिए। इससे पहले अब यहाँ पे आपको ध्यान देना है कि ये देखिए फोल्डिंग ऐसे करनी है आपको। हो सकता है एक बार में आपको क्लियरली समझ में ना आ रहा हो, बट आप क्या करें, जो लाइंस बनी है ये लाइंस एक
ऊपर की तरफ आएगी और एक अंदर की तरफ जाएगी। सो इस कंसेप्ट को लेके आप थोड़ा सा वर्कआउट करें, ज़रूर आपसे बहुत इजीली बन जाएगा, सिर्फ थोड़ी सी प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। देखिए यहाँ पे ध्यान से, एक जो लाइन है वो ऊपर है और एक नीचे है। इसी तरीके से हमें दोनों तरफ ऐसा ही करना है। और जब ये फोल्डिंग आपकी पूरी हो जाए तो आप ध्यान दें कि शेप ऐसा दिखना चाहिए। अगर पेपर का शेप बिल्कुल ऐसा दिख रहा है तो बिल्कुल आपसे एकदम सही फोल्डिंग हुई है। ओके, सो ट्राई कीजिए, ये बहुत ही ब्यूटीफुल दिखता है, बहुत ही प्यारा छोटा सा कार्ड। आप इसको छोटा भी बना सकते हैं, बड़ा भी बना सकते हैं, और बेसिकली ये बर्थडे और एनिवर्सरीज के लिए है, बट आप इसको अपने अकॉर्डिंग मॉडिफाई कर सकते हैं। सो ये देखिए, अब ये सेकंड हमने शुरू कर दिया है। यहाँ पे हमने लेफ्ट वाला जो कॉर्नर था उसको राइट की तरफ मोड़ा है। ओके, बिल्कुल वैसे ही जैसे मैंने आपको समझाया था। सो अब सेम प्रोसेस को फॉलो करना है। ध्यान से इस पूरे वीडियो को देखिए और बहुत सारे इनोवेटिव न्यू आइडियाज़ आपको मेरी वीडियोस में मिलते रहेंगे। अगर आपको कार्ड बनाने में कोई प्रॉब्लम आ रही है तो आप कमेंट सेक्शन में जाके उसको पूछ सकते हैं, या आप किसी और थीम पर कोई कार्ड चाहते हैं तो आप अपना सजेशन कमेंट बॉक्स में हमें दे सकते हैं।
यहाँ पे आपको थोड़ा सा ध्यान देना है। हमने जो थर्ड पेपर लिया था सिंपल कलर पेपर, उस पे हम केक का शेप बना रहे हैं। तो ये शेप आप अपने अकॉर्डिंग किसी भी मेजर का ले सकते हैं। यहाँ पे आप ध्यान दें कि पहली कटिंग तो सिंपल है, इसको आप इस तरीके से फोल्डिंग देकर अंदर की तरफ को उसको फोल्ड कर दें कुछ इस तरीके से। देन अब जो आप कटिंग करेंगे वो सिर्फ ऊपर वाली लेयर पे करेंगे। सो यहाँ पे जो मैंने मेजर्स यूज़ किए हैं उसकी मैंने एक पिक यहाँ पे दी है। अगर आप सेम मेजर देना चाहते हैं तो आप ये ले सकते हैं।
यहाँ पे मैंने कार्ड को अंदर की तरफ से बहुत ज़्यादा डेकोरेट नहीं किया है। आप उसको जैसे चाहें वैसे डेकोरेट कर सकते हैं और मैसेजेस दे सकते हैं। सो अगर आपको ये आइडिया अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब ज़रूर करें, जिससे इसी तरह के इनोवेटिव आइडियाज़ आपके पास आते रहें। थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियो।